no one's going to allow me to get me onto the flight because I have got a cold. So how do we tell people ke nahi nahi bhaiya ye to bas common cold hai, ye COVID nahi hai. But I mean, I'm sure all of us are thinking about things like that, isn't it? कि जो मामूली सी चीज होती है वो अभी आज अभी शायद हमें वी आर गोइंग टू मेक थिंक बिग अबाउट इट. तो क्या ये हमारी नॉर्मल ये स्थिति हमारी नॉर्मल स्थिति होने वाली है? व्हाट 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 वुड यू लाइक टू से अबाउट इट सर? इट्स एन इंटरेस्टिंग इश्यू एंड गुड इवनिंग टू एवरीवन एल्स. तो एक जमाना था जब लोग छींकते थे और आसपास के लोग कहते थे ब्लेस यू, एंड पीपल स्नीज पीपल सेड ब्लेस यू. दीस डेज व्हेन यू स्नीज पीपल रन अवे फ्रॉम यू और लुक एट यू विद सस्पिशन एंड एंगर, तो शक की नजर से या गुस्से से देखते हैं कि ऑन द अदर हैंड व्हाट कोविड हैज मेड अस अंडरस्टैंड इज दैट भारतीयों को कतार में खड़े होने की समझ और तमीज दोनों है. We thought that pushing and shoving and breaking the queue was the default mode, but it appears that we do have the sensibility that the issue that Vaishali is raising, you know, there is a, I suppose, a jocular way of looking at it, which is that you do have a cold, and but you can get your latest RT-PCR and laminate it and wear it like a badge just in case someone looked at you because you were sniffing, you know, and just to point out to your badge to say, you know, look, this is the latest RT-PCR, so I'm negative, not to worry. And or perhaps two badges, one with your second vaccination certificate in one lapel, and to ek jagah tikakaran ka certificate jo hai wo chhapwa le, aur dusri taraf RT-PCR ka that. But things are easing up. Now, I don't know whether it's complacency or whether mahamari jo hai, wo, because dekhiye, chunki Vaishali ji ne flight ki baat ki thi, ab kuch flights hi le lijiye. Ab 2-3 mahine pehle middle seat jisko milta tha, unko wo kit pehenna padta tha. Aur abhi main hal mein hi kahin ghum ke aaya, wo middle seat mein wo वस्त्र जो है वो पीपीई किट वगैरह आजकल उसका वो नहीं पहन रहे हैं लोग, और सबको जो है वो वाइजर दिया जाता था. मास्क तो खैर पहनते ही हैं और वाइजर का उपयोग जो है वो भी अब लगभग बंद हो चुका है काफी फ्लाइट्स में. इनफैक्ट आई माई सेल्फ हैव क्वाइट अ बिट ऑफ ट्रैवल. आई एम ट्रैवलिंग टुमारो, देन आई एम ट्रैवलिंग अगेन ऑन 3rd, देन अगेन ऑन 9th. Because people are saying ki sir face to face hi kar lete hain, online se thodi boriyat ho gayi hai, uptaat ho gayi hai, let's have some face to face stuff, you know, let's have some excitement back. I said is the excitement because you can have face to face and camaraderie and fellowship, or is the excitement because you'll really like to see my face directly rather than online? They were, of course, quiet, by which I cannot make out what the excitement is about. So, but on a more serious note, since Vaishali referred to the Spanish influenza, you know, where actually, I don't know, from the figures, upwards of 30, 50 million people died. We don't have that kind of mortality. Utne tadab mein logon ki mrityu nahi hui hai jitna स्पेनिश इन्फ्लुएंजा 100 साल के पहले जो हुआ था. और उसको सेटल होने में जितने वर्ष लगे थे, अब वी स्पोक अबाउट द फर्स्ट वेव एंड द सेकेंड वेव, और लोग अब देखिए, फर्स्ट वेव में इट वाज ओल्ड पीपल विद कोमॉर्बिडिटी, यू नो, रेस्पिरेटरी डिजीज, कार्डियक डिजीज. सेकेंड वेव में, दूसरी लहर में देखिए क्या हुआ, दैट जो 40-50 ईयर ओल्ड्स हु हैड बीन वैक्सीनेटेड, जिनका टीकाकरण हो चुका था, एंड द स्ट्रगल फॉर ऑक्सीजन एंड इन हॉस्पिटल बेड्स, और उनकी मृत्यु हो रही थी. ये कोविड ऑर्फन जो टर्मिनोलॉजी हुआ,
तीसरे लहर में लोग कह रहे थे कि सी द वायरस हैज टू फाइंड ससेप्टेबल होस्ट्स एंड हु इज ससेप्टेबल अनवैक्सीनेटेड हु इज अनवैक्सीनेटेड चिल्ड्रन. तो तीसरे लहर में बात यह हुई थी कि इट विल बी चिल्ड्रन एंड द प्रिडिक्शन वाज दैट दैट वुड अकर अप्रोक्सीमेटली सितंबर अक्टूबर नवंबर. अब सितंबर 25 तारीख हो चुका है एंड समटाइम्स दीज प्रिडिक्शंस वर्क और समटाइम्स ये पूर्व अनुमान जो भविष्यवाणी है यू नो इट डजंट वर्क टू आवर बेनिफिट. बट व्हाट वुड बी मोर इंटरेस्टिंग एक्चुअली फ्रेंड्स इज द फोर्थ वेव एंड द फोर्थ वेव इज गोइंग टू बी अ मेंटल हेल्थ इश्यू. जैसा पिछली बार भी मैंने कहा था कि आप लोग जिस संदर्भ से आते हैं वेदर इट्स जॉर्गन्स और वेदर इट इज ब्रिटल बोन डिजीज और वेदर इट्स रेट्स और यू नो रेयर डिजीजेस एंड मेनी अदर ऑर्गेनाइजेशंस दैट आर रिप्रेजेंटेड हियर एंड फॉर दोज ऑफ यू हु हैव चिल्ड्रन हु आर अफेक्टेड इन द एज ग्रुप ऑफ 3 to 6 एज इट इज विद नॉर्मल और लेट्स से न्यूरोटिपिकल चिल्ड्रन विदाउट any congenital issues, what happens to these 3 to 6 years old in terms of child development because of the isolation and lack of social spaces? What happens to some of the older people who are affected, for whom I think the social exposure and the kind of फैसिलिटीज दैट दे हैड एक्सेस टू जो भी सुविधाएं थी जो लगभग बंद हो चुकी हैं वोकेशनल ट्रेनिंग के लिए क्या जाते थे फॉर ओटी पीटी और ये सब अगर बंद हो गई हैं और घर में एक लेवल तक हो रहा है बट इज देयर अ ट्रंकेशन एंड अ कॉम्प्रोमाइजिंग कि एक्स लेवल पे अगर इनको इनकी जरूरत थी ट्रेनिंग को लेते हुए स्पेशल एड को लेते हुए या वोकेशनल सर्विसेज ओटी पीटी की सर्विसेज वो क्या अब x माइनस वन या x माइनस टू x माइनस थ्री हो चुका है एंड हाउ डू वी कॉम्पनसेट फॉर दिस लॉस. इनफैक्ट इवन इन नॉर्मल स्कूल्स व्हाट पीपल आर टॉकिंग अबाउट रिटर्न टू स्कूल एक तो सेफ्टी प्रोटोकॉल्स सेकंड लर्निंग गैप जो हुआ है उसको हम कैसे एड्रेस करें और तीसरी बात यह है कि मेंटल हेल्थ वेलबींग को लेके मुद्दे क्या हैं. तो इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ रेयर डिजीजेस इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ रेट्स ब्रिटल बोन आप जो भी ले लें एंड डिपेंडिंग ऑन द लेवल ऑफ डिसेबिलिटी दैट अ चाइल्ड हैज ईदर लोकोमोटर डिसेबिलिटी इनफैक्ट आई डोंट यू मेनी ऑफ यू आर फ्रॉम दिल्ली विल बी फेमिलियर विद माय गुड फ्रेंड एंड क्लासमेट डॉक्टर मैथ्यू वर्ग इज द ऑर्थोपेडिक सर्जन इन सेंट स्टीफन्स हॉस्पिटल हु हैज द लार्जेस्ट सीरीज ऑफ क्लब फुट. And he had basically support to actually do some research on what is happening to these children who had club foot and who had been operated. In fact, Dr. Matthew also ran the last polio ward in Delhi. You know, people who had the disease earlier, but you know, had severe disability. Of course, with the immunization, the story is that polio has been eradicated. So ho kya raha hai inke jeevan mein, and I think that is where narratives of people who are affected and many of these of our children, the children that we are concerned about, some of them do not have intellectual disability, some of them have associated intellectual disability, and they have various degrees of locomotor affectation. To unke haath pair ka kaam jo hai ya दिव्यांग स्थिति जो है उसकी तीव्रता किस लेवल पे है. तो आई थिंक व्हाट ऑल ऑफ अस नीड टू डू कलेक्टिवली एंड आई वुड बी हैप्पी टू असिस्ट इन दिस कि हमें एक ढांचा एक चौखट तैयार करना चाहिए अपने लिए कि आयु को लेके आर वी टॉकिंग अबाउट प्री स्कूलर्स आर वी टॉकिंग अबाउट मिडिल यू नो स्कूल एज आर वी टॉकिंग अबाउट एडोलेसेंस आर वी टॉकिंग अबाउट यूथ. तो एक ढांचा ये हो गया. Then we look at the various disease or condition categories. So red cell, brittle bone, hai, you know, other ORDIs. And then we look at with intellectual disability and without.
एंड देन जो भी डिसेबिलिटी उसकी तीव्रता कितनी है एंड देन वी लुक एट सम इंडिकेटर्स कि इनकी जरूरतें जो थी ट्रेनिंग की जरूरतें केयर की जरूरतें एजुकेशन की जरूरतें उसमें लिमिटेशंस और कॉम्प्रोमाइजिंग किस लेवल तक हुआ है एंड कम अप विद सम काइंड ऑफ एन आइडिया विच इज बोथ क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव टू लुक एट इन व्यक्तियों के जीवन में और इनके परिवार के जीवन में प्रभाव क्या पड़ा है सो सम काइंड ऑफ एन इम्पैक्ट स्कोर विच विल रियली इन्फॉर्म एज ये चौथी लहर जो है मेंटल हेल्थ की इज देयर गोइंग टू बी अ फिफ्थ वेव अ सिक्स्थ वेव हाउ फार इनटू द फ्यूचर कैन वी प्रिडिक्ट सो दैट वी मेक द प्रेपरेशन नाउ फ्रेंड्स वी मेक द प्रेपरेशन नाउ फॉर द नेक्स्ट कपल ऑफ इयर्स वी डोंट just look at it ki you know what do we do for the rest of this year you know September October November December but we plan for 2020 we plan up to 2025 let's say let's have a 5-year plan for our children and which factors this that so this will be something that we can collectively do to look at the whole issue of disability and families and place this as an agenda for all of us to do collectively, Vaishali. Oh, that's a wonderful thought. So, आप कह रहे हो कि अभी अगले 5 साल के लिए, 5-4 साल के लिए, we start planning कि हमें क्या करना है और वो planning जो है, वो अभी से इस तरह से शुरू करें कि पहले क्या हुआ है हमें क्या problems है उसके बारे में kind of do an analysis of it. And then come to an understanding कि क्या किया जाए ताकि हमें दिक्कत ना हो and okay yeah and all the organizations that are represented here if we have their buy-in वो अगर इस संदर्भ से सहमत हैं so I can initiate some work so all this will be just sending out certain questionnaires very simple we'll keep it simple And I will get the ethics clearance from the ethics committee of NIMHANS. And we have some kind of an endorsement of the Rett Syndrome Association, the some of the other associations that are represented here. So we and ORDI, we collectively endorse it. And over the next 4 months, we do this as a process-based research which will inform कि हमें किस तरह की व्यवस्था और किस तरह का इंतजाम करना है अगले 4-5 साल के लिए so I'm happy to do this for you thank you very much sir and I'm sure कि यहाँ पे जितने सारे PAG leaders हैं they will be very encouraged to participate so I'm sure you know ORDI की तरफ से हम पूरी कोशिश करेंगे कि ये शुरू करें मेरा सवाल अब इसी बात पे आगे लेते हुए आई एम थिंकिंग दैट अभी जो आप बात कर रहे थे इज मोर ऑन अ मैक्रो लेवल तो अगर हमें किसी एक फैमिली के बारे में बात करनी हो विच इज अ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ ऑल द फैमिलीज इन द रेयर डिजीज लेट्स अज्यूम कि उनके पास शायद जो कोई पीड़ित हो रेयर डिजीज से बच्चा हो या बड़ा बूढ़ा हो आई मीन हूएवर यू नो अडल्ट और बच्चा एट अ माइक्रो लेवल इसमें उनकी तैयारी क्या हो व्हाट शुड हाउ शुड दे प्रिपेयर देमसेल्व्स बिफोर वी आई मीन यू नो बिफोर समथिंग ऑन अ लार्ज माइक्रो लेवल इज प्रिपेयर्ड कैन वी ऑल्सो हैव सम टू डू लिस्ट कि जैसे अभी कोविड में कतार बनाए रखे दूरी रखे डोंट पुश अराउंड ये जो चीजें थी वैसे ही अगर हम एक रिप्रेजेंटेटिव फैमिली ले तो उनके लिए आप क्या कहेंगे कि व्हाट इज इट दैट दे कैन डू फ्रॉम देयर पार्ट सो हियर्स द थिंग दैट माय Some of the work that we had done in the past, particularly on family assessments in the context of intellectual disability,
विद पर्टिकुलर रेफरेंस टू फैमिली स्ट्रेस एंड कोपिंग, एक परिवार जो है वो किस तरह से तनाव, किस तरह के तनाव से जूझता है और झेलता है, और उसके सुझाव के तौर तरीके क्या है, सहनशीलता जिसको हम कहते हैं कोपिंग दैट. सो इफ यू लुक एट अ माइक्रो लेवल इन एन इंडिविजुअल फैमिली, वी कैन लुक एट इट फ्रॉम सेवरल पर्सपेक्टिव्स. एक तो कोविड नॉट विदस्टैंडिंग, एक्टिविटीज ऑफ डेली लिविंग जो है या इंडिपेंडेंट लिविंग स्किल्स, कोविड से पहले चुनौतियां क्या थी, और उसकी भी लिस्ट होती है. हम और भी माइक्रो लेवल पे अगर आ जाएं, तो कोई भी व्यक्ति सुबह उठता है, पहले दांत का मंजन करता है, कुल्ला करता है, फिर शायद चाय पीना, फिर यू नो द डेली टॉयलेट रेजिमेन, फिर नहाना, कपड़े बदलना, नाश्ता, फिर या तो स्कूल की तैयारी या ओटी पीटी की तैयारी, कुछ फैमिली टाइम. सो देयर इज अ होल डेली रूटीन, एंड इन दैट डेली रूटीन फॉर अ गिवन एक्टिविटी, इवन इफ यू टेक अ सिंपल एक्टिविटी लाइक बेदिंग, दैट इटसेल्फ हैज सो मेनी सब कॉम्पोनेंट्स. सो स्नान करने की प्रक्रिया जो है उसमें पहले, चाहे आप शावर बात कर रहे हैं या बकेट बात कर रहे हैं, डिपेंडिंग ऑन यू नो विच फैमिली यू बिलोंग टू एंड व्हाट रिसोर्सेज यू हैव. सो इज वाज द पर्सन इंडिपेंडेंट इन एनी केस टू बेसिकली अनड्रेस, नो हाउ टू पुट ऑन द शावर, हाउ टू एडजस्ट द टेम्परेचर, वेयर द सोप इज देयर मोटर एबिलिटी, and then to be able to reach the towel, to dry oneself, to you know turn off the geyser, to change into a fresh pair of clothes. And so in a to-do issue, ek to activities of daily living and independent living skills is one part of it, and the extent to which a family is involved in that. To ek parivar ka us vyakti ke liye jo rare disease se peedit hai, उसकी दिनचर्या, उसका दिनचर्या जो है और रोजमर्रा की जिंदगी में सुबह शाम तक जो भी क्रिया है, तो वो वही क्रिया प्रक्रिया और प्रतिक्रिया वाली जो बात होती है, इन क्रियाओं में अभिभावक का पात्र कितना है, संपूर्ण तरीके से करना है, आधा करना है, 80% करना है, हाउ कैन यू नो मैक्सिमाइज व्हाट द कंसर्न इंडिविजुअल डस, सो दैट अगर आप योर इन्वॉल्वमेंट इज एट द लेवल ऑफ 10 एंड यू डू सर्टन थिंग्स एंड इन योर इन्वॉल्वमेंट कम्स टू द लेवल ऑफ 8, यू मे स्टिल से अब भी हमें 80% हमें ही करना पड़ता है, लेकिन 20% तो कम हुआ है ना, जहां 100 का 100 आप कर रहे थे. तो एक तो ये हो गया. सेकेंड इन द कोविड इश्यू इज जो भी स्पेशल फैसिलिटीज, स्पेशल एजुकेशन, ओटी पीटी, जो भी बाहर जाके एक्सटर्नल रिसोर्सेज जो थी, चाहे वो 2 घंटे के लिए था या 4 घंटे के लिए था, जो बंद हो चुकी हैं, व्हाट इज द लेवल टू विच दोज एक्टिविटीज आर एक्चुअली बीइंग कैरिड आउट, या तो सरल तरीके से और इन विद क्रिएटिव ऑल्टरनेटिव. सो सृजनशीलता का उपयोग करते हुए वो एक्टिविटीज किस लिहाज तक जारी है. द थर्ड रिलेट्स टू द मेडिकल एस्पेक्ट्स ऑफ द डिजीज इटसेल्फ. अब वो प्रोग्रेस हो रहा है और उसकी उसका इलाज है, सो वेदर इट इज लोकोमोटर डिसेबिलिटी और वेदर इट इज स्पीच और वेदर इट इज बिहेवियर प्रॉब्लम्स, अब इसको कैसे संभालना, तो दिस बिकम्स द थर्ड इश्यू इन अ माइक्रो लेवल. द फोर्थ इज व्हाट अबाउट द रेस्ट ऑफ द फैमिली, और भी बच्चे हैं जो अफेक्टेड नहीं हैं, आपकी एक्सटेंडेड फैमिली है, प्लस योर ओन ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, आपका काम है, आपकी इंटरेस्ट है, आपकी हॉबीज हैं, हाउ मच ऑफ टाइम आर यू यू नो कीपिंग फॉर दैट. तो एक माइक्रो लेवल पे ये 4 चीजों को अगर हम ध्यान में रखें, देन वी आर एबल टू यू नो रियली वर्क आउट. एंड आई थिंक दैट ये 4 चीजें जो हैं, ये एक माहौल में है. माहौल यह है जिसका समीर जी ने भी जिक्र किया है कि पैंडेमिक में क्या हुआ है कि हमारे मन में अलग अलग
शंकाएं, डर और भय है, क्योंकि हम जानते नहीं है कि पैंडेमिक क्या एक साल के बाद, यू नो, एंड इफ यू लुक एट वैक्सीनेशन जो हो रहा है, और एज द वायरस लूजेस इट्स पोटेंसी एंड द म्यूटेंट्स, आप डेल्टा म्यूटेंट को एक क्षण के लिए परे रख दीजिए, फॉर अ कम्युनिटी और अ कंट्री टू रीच हर्ड इम्यूनिटी, द वायरस नीड्स टू लूज इट्स पोटेंसी, पीपल नीड टू बिल्ड देयर इम्यूनिटी, सो देयर आर लॉट ऑफ फैक्टर्स दैट, सो ये डर जिसका समीर जी ने जिक्र किया है कि ये कब तक यू नो कंटिन्यू होगा, अब पहले और दूसरे लहर में जो डर थी, इंडिकेशंस कुछ ऐसी हैं कि ये प्लेटो हुआ है, लेकिन ये डर क्या फिर उभर के आएगा, वी डोंट नो, बिकॉज वी डोंट नो कि म्यूटेंट्स, तो दिस इज व्हाट वी कॉल एज इंटॉलरेंस ऑफ अनसर्टेनिटी. And how do we prepare ourselves for intolerance of uncertainty in the micro level that we have to do? So, if you link this with some of the other comments that have come, you know, for example, Sarika's comment is ki, do you think that children with rare disease can follow some kind of timetable in this new normal when schools are not happening? Yes, they can. Yes, they can. So, it depends on being experimental. तो प्रयोग करने में कोई हद नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, अवश्य करना चाहिए. If it clicks, well and good. If it doesn't, let's try plan B and plan C. But for a given family and a given child or a given youth to keep these four things in mind, activities of daily living and independent living skills, all the training, OT, PT, the medical aspects of the disease itself, the family and its well-being, plus the development of this person independent of the disease. Iska vyaktitva jo hai, this child or this youth's rights to be able to connect to music and to aesthetics and rather than to say, bhaiya, aapko rare disease hai aur pandemic hai, itna to hum karenge, we look after your medical thing, khana wana de denge, baki, you know, TV and entertainment and music is an indulgence that is really disrespecting the rights of a person with rare diseases to, you know, enjoy what is a fulfilling and in terms of the spirit of their existence and their entitlement to. So I feel that actually the question that Samir asks about fear and the question that Sarika puts about the new normal are related. When you experiment and bring in routine, the fear automatically comes on. It may not go away. So dar jo hai, ye hamare consciousness और हमारे जहन का एक हिस्सा है, एक अनुभव, एक तजुर्बा, एक जज्बात. अब वही रहे, then it fills the entire consciousness. But if you have a routine, a normal, a timetable, some fun stuff, the relative space that the fear occupies becomes less. It is still there, it doesn't go away. But you're doing a lot of other things that occupy the child and the family and give you a certain enjoyment and impetus to really carry on. And so I would really like to relate what Samir and Sarika put together in the context of this micro of one child to see how then a family will actually proceed. So going on, let's go to what Chirag asks. Ki ek bachcha hai, ek youth hai, kishor hai, kishori hai, naujawan hai, bachcha hai. Usme kuch vyavaharik samasyaen hain aur kuch syndrome bhi hai. Ab hum balance kaise maintain karein unki? बैलेंस कैसे मेंटेन करें कि व्यावहारिक इश्यूज है, सिंड्रोम है, और एक नॉर्मल बच्चा है जो स्वस्थ है,
और जो स्वस्थ बच्चा है, आशा यही है कि वो समझौता कर ले और उसके मानसिक मानसिकता पे, उसके मानसिक स्वास्थ्य पे जो भी प्रभाव पड़ता है, और ये भाई जो है, जो बहन जो है, जो न्यूरोटिपिकल है, उसकी सोच, उसकी मानसिकता ये है कि ये मेरा भाई जो है, ये मेरी बहन जो है, इसके वजह से मेरे को कोई ध्यान नहीं दे रहा है, एंड ही और शी हैज अ लेवल ऑफ डिसएंगेजमेंट, डिटैचमेंट, और इससे जो तनाव और जो कॉन्फ्लिक्ट पैदा होती हैं, इसको हम किस तरीके से सुलझाएं। तो चलिए इस ये कहानी जो है, इस वास्तविकता पे हम थोड़ा ध्यान देते हैं। लेट मी टेक दिस वन स्टेप बिहाइंड टू रियली लुक एट द फ्रेमवर्क ऑफ अ फैमिली। अब इफ यू लुक एट पेट्रियार्कल स्ट्रक्चर्स ऑफ अ फैमिली, and if you look at a heterosexual context and the context of marriage and the relationship between men and women, and isme gender ka jo prabhav hai, ye ek dharna jo hoti hai ki pati jo hai, pita jo hai, jo bade bade nirnay jo hote hain usko lena hota hai, और कोई माँ जो है या पत्नी जो है अपने पति के पास जाके कुछ कहने की कोशिश करे और वो कहे कि अब नहीं नहीं आप चिंता मत करो, मैं संभाल लूंगा। मैं आपको संभालने के लिए नहीं कह रही हूं, मैं सिर्फ एक मुद्दा पेश कर रही हूं आपको संभालने के लिए। व्हाई डू यू टेक व्हाट आई एम शेयरिंग विथ यू एज एन आइडिया दैट यू नो आई एम प्रेजेंटिंग अ प्रॉब्लम, आई एम हेल्पलेस, यू हैव टू सॉल्व इट। आई एम नॉट आस्किंग यू टू सॉल्व एनीथिंग, आई एम जस्ट शेयरिंग अ प्रेडिकमेंट, मैं अपनी विडंबना को शेयर कर रही हूँ। लेकिन पितृ सत्ता का प्रभाव कुछ ऐसा है कि मर्द हमेशा यही सोचता है कि औरत मेरे पास एक अनुभव को लेके आए तो मुझे उसको सुलझाना है। औरत सिर्फ आपसे अपनी अनुभव और अपनी विडंबना को, वो आपसे ये नहीं कह रही कि उसका आप हल निकालो, मेरे में इतनी सामर्थ्य है कि मैं हल खुद निकाल लूंगी। यू आर माई पार्टनर, आई एम जस्ट शेयरिंग दिस विथ यू, आई एम नॉट आस्किंग यू टू सॉल्व इट। सो व्हाई एम आई सेइंग दिस? आई एम सेइंग दिस बिकॉज दीज पैटर्न्स प्ले आउट इन सिबलिंग्स एज वेल। इसका एक ऑपोजिट मैं आपको बात बताता हूं। हम जब समान अधिकारी संस्कृति की बात करते हैं, व्हेन वी टॉक अबाउट एन इगैलिटेरियन होम एंड एन इगैलिटेरियन फिलॉसफी, कि हमारे काम में जितनी भी जिम्मेदारियां हम लोग सब बांट के करते हैं, हमारी सोशलाइजेशन में ऐसा नहीं है कि ये मेरा काम नहीं है, मैं क्यों करूं ये, बहन से बोल करने के लिए टॉयलेट में हार्पिक मैं क्यों डालूं, मेरे बाप ने कभी नहीं डाला जिंदगी में। Now, how do we get these notions कि टॉयलेट में हार्पिक डालने की जिम्मेदारी जो है ये औरतों की है? मर्द क्या आपकी बेइज्जती हो जाएगी अगर आप हार्पिक डालें टॉयलेट में? अच्छा, लेकिन इसका रिवर्स देखिए, कोई मर्द अगर अपने पत्नी से ये कहे कि यार तू आराम कर ले, आप आराम कर लो, रसोई मैं संभाल लूंगा, और एक्सटेंडेड फैमिली आके ये कहते हैं कि देखिए मर्द होने के बावजूद भी देखिए ये संभाल लेते, एक्सक्यूज मी, कौन सा बड़ा तीर मार लिया आपने? सो दिस इज ऑल्सो अ प्रॉब्लम, यू नो, यू कैनॉट एक्सेप्ट से अरे मर्द होने के बावजूद भी देखिए डायपर चेंज करता है, मर्द होने के बावजूद भी, बट दिस इज ऑल्सो रॉन्ग। वॉट डज दिस हैव टू डू विद द बैलेंस इश्यू दैट चिराग इज रेजिंग, दैट इफ right from the beginning the responsibility or the connection with the child with the syndrome is equally divided, and if that child was not kept away from decision making to say, and if the, and mind you, you know Chirag, if you look at the stories of these families, main daave ke sath keh sakta hu ye normal child ki aap baat kar rahe hain na,
दैट चाइल्ड मे हैव कम एट एज 4 and 5 टू से बहन को मैं दवाई दे दो, नहीं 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 तुम मत दो, मैं अस्पताल आओ बहन के साथ, नहीं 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 तुम घर में बैठ के पढ़ो हम करा लेंगे. सी दिस मैसेज दैट इट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी, शी इज आवर चाइल्ड, योर जॉब एज अ नॉर्मल चाइल्ड इज टू स्टडी वेल एंड नॉट गिव अस ट्रबल. So you see how that child's narrative and story is constructed, as opposed to say, sure, you know, please feed her, please. Mommy and Papa want to have some quiet private time together. We haven't spent some time coochie-cooing for quite some time. Why don't you look after Ben for a while, that, you know, and so for this kid to have an idea that mom and dad also need respite and need private time. And it is my pleasure, my obligation, my joy to take care, because I have private time for myself and my friends, and my papa and mama tell me, thank you very much for doing this. You know, we are proud to, we cannot tell you how much of an assistance you are to us, and how proud and relieved we feel that we can rely on you. That so you create a narrative in that child's mind of the valence and the role that he uska patra jo hai is parivar mein, to phir wo detached kyun hoga aur resentful kyun hoga. To ye kahaniyan construct hoti hain, uska detachment और उसकी उपताहट आसमान से नहीं आती है, ये क्रिएट किया जाता है. इनफैक्ट somebody said consciously, जो आपको मालूम है वो आप सिखाते हैं पढ़ाते हैं, और अनकॉन्शियसली जो आप सिखाते हैं वो है जो आप हैं. So it's a very telling statement. You teach what you know consciously, and unconsciously you teach who you are, what you are, or who you are. That so this is how Dr. Parul, if this has already happened, the rectification occurs through new rituals and new routines. And to be casual about this, you know, halke tarike se ki, oh gosh, I'm feeling very tired and exhausted today, so much of things to do. But if you don't mind, can you just help me out a bit on this and say, you know, thank you very much, that I know I can always rely on you. And, you know, it's so reassuring that you're always here to. We are all in this together. You see, it's a halka way of introducing in this narrative. We are all in this together. I can rely. I'm so relieved I can rely on you. It is so reassuring for me that we can do this together. That so ye narratives jo hain, ye shabd, ye vakya jo hai, ye kahani ka roop jo hai. How you do this rectification through, and not merely by saying, but by doing, by getting, you know, by requesting stuff, by doing things together, by involving the person in decision making. Taki Dr. Parul, ye bacha jo hai, ye youth jo hai, isko ye ehsaas ho ki is family mein meri bhi koi ahmiyat hai. I have significance and importance in this family. Meri rai puchi jati hai. My opinion is sought and responded to with reflection, not tokenism. Ki waqai mein pucha jata hai, and it's responded to with attention, with respect, with reflection. It is acted upon, and then feedback is given. You remember that. How confused I was 1 week ago when I didn't know what to do, and I asked you, and you told me this. I wanted to tell you, it really worked. Thank you, my boy. You know, I cannot tell you how blessed I feel that I can, you know, rely on your judgment and on your sage advice.
I was myself so confused, but your sagacity, आपकी बुद्धि जो, आपका सोच जो है, इतनी मदद मिली इधर. मैं तो धन्य हूँ यार. You know, hats off to you. मेरा सलाम यार, कबूल करो. So, yes, but not false gratitude, Sarika. Not false gratitude. Children respond to authenticity in a very big way. They can spot a fake. बड़ों को पता नहीं लगता. हम लोग बहुत जल्दी उल्लू बन जाते हैं, लेकिन बच्चों को मालूम. यू नो ऑल ऑफ यू रिमेंबर एज चिल्ड्रन व्हेन यू वर व्हेन दे ट्राइड टू रीअश्योर यू, बट दे हैड नो इंटेंशन ऑफ डूइंग व्हाट यू वांटेड. एंड यू न्यू, मुझे मालूम है उल्लू बना रहे हैं, मुझे मालूम है नहीं होने वाला है, ऐसे झूठा दिलासा दिला रहे हैं. वी न्यू, यू रिमेंबर हाउ वी कुड मेक आउट दैट यू नो दिस वॉज अ फॉल्स रीअश्योरेंस. Mummy or daddy have no intention of doing this. They're just circumventing the issue by giving me this false assurance that. So children are very astute guides of, very astute judges of authenticity. And I think that's very critical to keep in mind that when we speak of how we convey that, and the gratitude must have a genuine. Context, you know, it cannot be when nothing has happened. That so, but you have to create that context. Or if they initiate, it must be responded to with respect, and it has to be a proactive response. So that's why in the story that Chirag raised, तो उस वो उस story का अगर आप इतिहास देखें. तो इतिहास में ये होगा कि बच्चे ने कहा होगा कि मैं दवाई दू, नहीं नो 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 नहीं मत करो, मैं हॉस्पिटल चल, नहीं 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 हॉस्पिटल मत आओ, तुम बैठ के पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, तुम्हारे पे बहुत उम्मीदें हैं हमारी. देन यू नो यू आर कंप्लीटली चेंजिंग द नैरेटिव. आप नजरअंदाज कर रहे हैं दैट, एंड दैट्स व्हाट चिराग वी नीड टू कीप इन माइंड दैट देयर इज ऑलवेज अ हिस्ट्री टू दैट पोजिशन. डिटैचमेंट एंड रिजेंटमेंट डजंट कम फ्रॉम आउटर स्पेस और फ्रॉम अ वैक्यूम. It comes from a certain space, and as Samir says that, you know, when his son was so involved with his elder sister that, you know, he can't think of not being there for everything that she needs, and he's never looked at it as a burden or as something special, that it was just something that needed to be done with a certain pride, and he doesn't even so it's a narrative that doesn't come with any defensiveness, that you know, with his friends to say that, yes, I have a sister with special needs, and you know, that's who I am, and that defines my identity. मैं अपने व्यक्तित्व को उस वास्तविकता से परिभाषित करता हूँ, और मुझे गर्व है उसपे. That so how do you internalize that narrative? वो सत्य जो है, उसको कैसे आप अपने ज़हन में समा लेते हैं, और फिर उससे अपनी कहानी और अपनी अपने शख्सियत को आप परिभाषित करते हैं, अपनी व्यक्तित्व को किस तरह से परिभाषित करते हैं, एंड हाउ दैट नैरेटिव देन बिकम्स अफर्मिंग. सो तो जैसे हिना जी कह रही है, जो 7 साल का बच्चा जो है, जो दवाई के बारे में कहता है, अरे मम्मी दवाई भूल गए, अरे यार थैंक्स यार मेरे लाल, और फिर चल कुछ रिमाइंडर ये बनाते हैं यार, फ्रिज के ऊपर भी बनाते हैं, मेरे कमरे में भी बनाते हैं, तेरे कमरे भी बनाते हैं, तो तीन जगह हो तो कहीं ना कहीं याद आ जाएगा. तो यू नो वी बिकम ईच अदर्स, यू नो सॉर्ट ऑफ रिमाइंडर मैग्नेट्स एज इट वर. सो टू ऑल्सो क्रिएट मेमोरीज अराउंड इट. तो एंड दीज आर मेमोरीज बाय विच rituals, fun rituals which were based on affirmation that recognize the reality of our lives. To vastivikta jo hai hamari jeevan ki us pe aadharit, lekin usme ek halka pan hai, ek leela, ek khilwad, without
belittling or trivializing the seriousness of like in the medicine things that फ्रिज पे भी लगाते हैं, मेरे कमरे में भी लगाते हैं, तेरे कमरे में भी लगाते हैं, और रात को सोने से पहले नोट्स कंपेयर करेंगे, और हफ्ते में एक बार नोट्स कंपेयर करेंगे, फिर वो जितनी भी नोट्स है ना उसको एक डायरी में डाल के रखेंगे, उस डायरी को एक हम टाइटल देंगे, वो हमारे बुक का टाइटल हो जाएगा, और वो बुक को रखेंगे, और फिर एक साल के बाद उस बुक को देखेंगे, और फिर 10 साल के जो बुक्स है ना उसका हम एक यू नो इट्स प्रीटी मच लाइक सम ऑफ दीज थिंग्स इन इन वेरी मेनी फैमिलीज. एक कोई नेल है वो नेल कभी काम आएगा, चलो उसको एक माचिस के डब्बे में डाल के रखते हैं. जब 10 ऐसे नेल्स माचिस के डब्बे में हो गए तो 10 ऐसे डब्बे जब इकट्ठे हो गए तो उसको एक बॉक्स में डालते हैं, 10 ऐसे बॉक्सेस हो गए तो उसको एक कार्टन में डालते हैं. तो कभी कभी हम लोग को घर शिफ्ट करना होता है ना तो ऐसे 50 कार्टन मिलते लगता है यार. सम पीपल आर कलेक्टर्स एंड होल्डर्स दैट द इश्यू इज बिकमिंग अ कलेक्टर ऑफ स्टोरीज एंड अ कलेक्टर ऑफ मेमोरीज इन अ मैनर दैट यू कैन रिट्रीव द क्यूज जो ट्रिगर पॉइंट्स हैं of these memories to remember. So for Hina, for your 7-year-old boy to remember not now but 10 years from now, अरे मम्मी देख याद है ये reminder, दवाई वाली reminder का कैसे हमने इसमें रंग वंग डाल के और रखा था. And then Hina, when your 7-year-old is 37 years old and he has his 7-year-old, you know, it's that joy and evocativeness that he will bring into and bring in his own novelty and his own uniqueness. It doesn't have to be a repetition of the same story that just final thoughts is an issue that of pasting sister's medicine schedule, their online class is lovely. And Dr. Parul share that her son is thinking that the restrictive environment which has been created for syndromic child is causing suffering to him. So he asks why is she like this. So ye restriction or constriction ki jo baat hoti hai, it's a very interesting issue. Hum jab geography ki baat karte the aur har insaan ki ka geographia jo hota hai. And one of the peculiar things, let me tell you, is about the CT scan or the MRI gantry. I don't know how many of you have got an MRI done. मैंने तो बहुत बार करवाया है, कुछ shoulder के लिए, कुछ ankle के लिए, कुछ मेरे back problem के लिए, कुछ मेरे दिमाग के लिए. Anyway, आपको सुन के बड़ा आश्चर्य होगा कि कम से कम 15% ऐसे लोग हैं जो कहते हैं मैं बीमारी से मर जाऊंगा लेकिन उसके अंदर नहीं जाऊंगा बिकॉज ऑफ सीवियर क्लॉस्ट्रोफोबिया. ये एक तरफ. दूसरी तरफ वो लोग हैं डीप सी अंडर वाटर केव डाइविंग. अरे यार मतलब ये है क्या, ये नो फियर, कोई डर नहीं. या वो क्रेविसेस में जाते हैं और जो माइनर्स वगैरह हैं और माइनर्स को बचाने के लिए जो जाते हैं, कोई डर नहीं. सो स्पेस एंड कंस्ट्रिक्शन. सो हाउ डू यू क्रिएट द आइडिया ऑफ स्पेस इवन व्हेन देयर इज अ फिजिकल कंस्ट्रिक्शन बिकॉज ऑफ लॉकडाउन. एंड दिस इज वेयर आई से दैट देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन solitude and loneliness. There are many artists who like solitude because they are at their creative best. So solitude and loneliness are not the same. So similarly, imagination ki koi seema nahi hai, kalpana ki koi seema nahi hai. Isiliye Parul ji, halanki ye restrictive environment is because of the lockdown or people who are incarcerated,
आईसीयू में, उस तरह की चीजें, या कुछ लोग बंदी हैं, या दे आर कंस्ट्रिक्टेड, बट योर इमेजिनेशन कैन नेवर बी. सो हाउ डू यू क्रिएट थ्रू स्टोरीज एंड थ्रू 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 लाइट्स एंड थ्रू म्यूजिक. You know, you can create a space even though you're in the same room. And this is what, please do note this thing, which I'm you might be familiar with it. This is a Dutch technique called, sorry, it's a single N in the end, not a, this is a multi-sensory room. And you don't have to do a $1,000 multi-sensory room. आप 500 रुपए का भी एक मल्टीसेंसरी रूम तैयार कर सकते हैं. विच एंड वेल ऑन द टॉपिक ऑफ मल्टीसेंसरी, टू रियली क्लोज व्हाट आई हैव टू से एंड हैव वैशाली गिव हर फाइनल कमेंट्स, टू पैराफ्रेज व्हाट समीर इज सेइंग, कि पैंडेमिक जब तक भी है, द क्वालिटी ऑफ लाइफ और ये खुशहाली जो है अब यही है, घर वही है, ग्रीन पार्क में या चित्रंजन पार्क में या साउथ एक्सटेंशन में या हौस खास में या मालविया नगर में या वसंत कुंज में, जहां भी घर है आपका, या कटरा चौबा में. जितने भी दिल्ली वाले हैं उनको समझ में आ गई होगी कि पूरी हम दिल्ली के ही हैं, तो ये इलाके हमें बड़े अच्छी तरीके से. लेकिन वो 8/10 जो कमरा है, उस कमरे को आप हवाई बना सकते हैं. जैसे मैंने कहा, लाइट में नीला फिल्टर डाल दीजिए, ऑरेंज स्क्वाश बनाइए, दो कुर्सियों के ऊपर एक चादर डाल दीजिए, हवाई म्यूजिक बजाइए और हवाई बन गया. या आप वहां ऑरेंज फिल्टर डाल दीजिए और एक प्रोजेक्टर डाल के एक दीवार पे राजस्थान के रेत बना दीजिए, वहां ऊंट का जो है एक सफेद चादर डाल के उसके पीछे जो है लाइट डाल के यू मेक ऑल दीज फिगर्स, तो शैडो ये बना दीजिए. वही 8/10 है, लेकिन यू नो यू कैन चेंज दी. तो यही जो है, इसको हम सृजनशीलता और कल्पना कहते हैं, कि इस कल्पना और सृजनशीलता का उपयोग कर के जो भी ये छोटी मोटी खुशियां जो हैं, दीज वेरी सिंपल ऑर्डिनरी प्लेजर्स ऑफ डे टू डे लाइफ. अमरूद खरीद के लाइए, अच्छा से धो के काट के उसमें नमक और थोड़ी सी काली मिर्च डाल के अमरूद का लुत्फ उठाइए, जो जिन जिन लोगों को अमरूद पसंद है. दीज आर द सिंपल प्लेजर्स ऑफ लाइफ. एंड यू नो इन समवेयर आई थिंक वी सीम टू हैव फॉरगॉटन दैट मोहल्ले की वो निशानी पुरानी, वो बुढ़िया जिसे बच्चे कहते थे नानी, वो नानी के चेहरे पे झुर्रियों का, बुलाए नहीं भूल सकता है कोई वो छोटी निगाहें, वो लंबी निगाहें, वो छोटी वो कागज की कश्ती, वो बारिश का पानी. तो इट्स अ क्वेश्चन ऑफ रीडिस्कवरिंग द चाइल्ड विद इन अस. एक बात कहता हूं साथियों, एडल्टहुड में कुछ नहीं रखा है. इट्स प्रीटी पैथेटिक. सारी समस्याएं ये सब एडल्ट दुनिया की वजह से ही हो रही है. ये जितनी भी युद्ध हैं, पॉलिटिक्स, डकैती, ये वो, ये सब एडल्ट मामला है. वी नीड टू डिस्कवर द चाइल्ड एंड रिटेन द चाइल्ड विद इन अस टू यू नो ब्रिंग द काइंड ऑफ एंड दैट्स व्हाट यस गीतांजलि, टू फेस द चैलेंजेस एंड इनर पीस. And to get out of the fear and restriction, we need to discover the child within us and to embrace and celebrate the child within us. So thank you very much for your talks. And Vaishali, over to you to close the session. Thank you, sir. Thank you so much. So agar main ye, if I collect all these thoughts together, so please correct me if I'm not, if I miss something. Corona is here to stay. COVID-19 is here to stay for God knows how long. हमें तो पता नहीं है कि ये कब खत्म होने वाला है, लेकिन क्या हम कोविड को ही
अपना स्ट्रेंथ बना के कैन वी चेंज सम ऑफ द थिंग्स दैट वी हैव बीन डूइंग सो फार, जो अब तक करते थे वो अगर शायद हम कुछ चेंज बना दें उसमें, और ये चेंज जो है वो हमारे साथ आने वाला है, हमारे घरे में ही, घर से शुरू होने वाला है. सो प्रोफेसर शेषाद्री वाज टॉकिंग अबाउट हाउ द चेंजिंग रोल्स बिटवीन द फादर मदर चिल्ड्रन माइट लेंड अ डिफरेंट कैरेक्टर टू ईच वन ऑफ अस. और उससे ही जो गीतांजलि जी आप बात कर रही थी कि ये जो एक्चुअल फियर है जो जा नहीं रहा है, शायद अगर वो चेंज हम वहां से शुरू कर देते हैं. अगर आपने सुना होगा सर की बातें, तो जैसे वो कह रहे थे कि इंक्लूड एवरीवन, योर पर्सन विद रेयर डिजीज हु इज अ सिंगल पर्सन विद इन अ फैमिली नीड नॉट बी अ सिंगल पर्सन विद इन अ फैमिली, नीड नॉट बी अ स्पेशल पर्सन विद इन अ फैमिली, दे जस्ट बिकम अ पार्ट ऑफ द फैमिली. हम सारे साथ हैं. और अगर ये फैमिली हम कम्युनिटी में बदल दे, कि ये सारी ऐसी फैमिलीज अगर एक साथ हो जाए और कम्युनिटी में बदल दे, तो एक दूसरे के साथ रह के जो स्ट्रेंथ इम्प्रूव होता है, इंक्रीज होता है, उससे हमें और भी शक्ति मिल जाए कि हम आगे क्या करें. तो इफ आई हैव कलेक्टेड ऑल द थॉट्स टुगेदर, और ये जो थोड़ी जो एग्जाम्पल सर ने दी है, मोस्टली इट हैज बीन फ्रॉम एक्टिविटीज ऑफ डेली लिविंग एट होम, विच आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग फॉर ईच वन ऑफ अस. ये जो हमें जो लगता है कि हम इंडिपेंडेंट हैं हमारी लाइफ में, हमारी जिंदगी में, चाहे वो बस इतनी ही एक्टिविटी हो कि आप जाके कपड़े बदल के आ सकते हो, लेकिन इफ इवन इफ दैट इज डन, दैट ब्रिंग्स अबाउट एन इमोशनल चेंज इन अस. लेट अस स्टार्ट फ्रॉम देयर. सो दैट आई फेल्ट वाज एन इम्पॉर्टेंट पार्ट जो आप बता रहे थे. सो दैट इज गोइंग टू बी एन इम्पॉर्टेंट पार्ट अबाउट हाउ वी आर गोइंग टू प्रिपेयर आवर सेल्व्स इन फेसिंग द फ्यूचर. द फ्यूचर इज हियर, द फ्यूचर इज नॉट इन एनी मोर द फ्यूचर. और या इज देयर एनीथिंग एल्स एनी वन वुड लाइक टू से, और इज आर देयर एनी अदर क्वेश्चंस दैट यू वुड लाइक टू आस्क प्रोफेसर. हैव आई कलेक्टेड ऑल द थॉट्स प्रॉपरली? डज एनी वन वॉन्ट टू कमेंट ऑन इट? You absolutely have. Okay, thank you, sir. Sameer ji, anybody, any questions from the audience? It is difficult to ask के per case wise आपको क्या दिक्कतें हैं और हम कैसे उसे झेले, ये कहना इस एक्टिविटी में जो हमारी ये लेक्चर सीरीज है इसमें शायद नहीं हो पाएगा. बट वी टुक अ जनरलाइज्ड पिक्चर कि ये सभी के साथ होने जा और हो रहा है, तो इसके लिए ये थोड़ी जो चीजें हैं वो हम कर सकते हैं. इफ एनीबडी वांट्स एनीथिंग टू से एनीथिंग पर्टिकुलरली, प्लीज फील फ्री अनम्यूट एंड सी योर वर्ड. I would just like to say one thing. I think, you know, this pandemic has actually given us an opportunity to relive ourselves. Just as sir also is saying that we should bachpan, jo cheeze hum bachpan mein kar sakte hain and as adults hum log nahi kar sakte hain, hum log soch bhi nahi sakte wo. Aur yahi hamare paas mauka hai is time pe hum log fir se bache bache. We should rather be looking at things pre-pandemic, what we didn't like, but we were still forced to do. For example, it could be, I didn't like to stay back in office late, but I was forced to. I had no other option because the work was compelling and I had no other choice but to stay back late. I used to finish working with the European market and then the US market used to open up and then, you know, I used to be working out late because I couldn't escape from that. But with the pandemic coming in, lockdowns coming in, now I don't need to do that. I go back home. I do that sitting at the home with the family.
So everybody is around me and yet I'm doing my work. So it's a new way of looking at things in terms of saying कि पहले ये हो रहा था, पहले वो चीज मैं ही सोचता था ये पॉसिबल ही नहीं है, मैं अगर घर पे चला गया तो ये काम होएगा ही नहीं, लेकिन आज मैं सोचता हूँ कि अगर मैं घर पे भी बैठा तो वो मैं काम कर सकता हूँ. So the, it's only a question of re-looking at all the things that what we were doing, what we were doing. हम लोग सिर्फ ये देख रहे हैं कि पेंडेमिक ने मेरे को ये नहीं करने दिया, मैं बाहर नहीं जा सकता, मैं रेस्टोरेंट्स में नहीं जा सकता, मैं ट्रैवल करने के लिए मेरे को डर लगता है, पर बहुत सारी ऐसी चीजें भी आई हैं which have changed my life and I think it has become better. And I think we need to adapt to those things. My family time has increased so tremendously. The bonding which is there with the family is different than what it was before. And these are all positive aspects of the pandemic. And we need to look at it. I mean, why are we looking back to say this is the bad thing, what pandemic? Let's look at the positive side and build those positive things into our life. That's what is going to give us a better way of happiness and better living in the future as well. Absolutely. Yes. So I just wanted to mention it. Sorry, Sarika ji, were you saying something? I'm just saying that, yes, you're right. I just wanted to remind Prasanna ji ke Professor Sheshadri has put a very, very generous proposition to us. And I think ke hum sare jo members hai ORDI ke, we need to get together and really work on it with him. This would be an excellent start, and I think it would be a start, a beginning to much bigger things. कि हमारी जो चिंताएं होती है कि rare disease के बारे में कोई सोच नहीं रहा है, उसके लिए क्या किया जाए, how to attract attention to it. Probably this is one of the activities that might help us. So I just wanted to point that out before we close. And yeah, sure, Vaishaliji. Once you come back, probably we'll meet separately, Professor, and sit and discuss, chat out the strategy for that. Perfect. Yes. Sounds good then. And so thank you very much for everyone, to everyone. Thank you everyone for coming and joining us on today's talk. I'm sorry, I'm talking all rubbish today. Absolute thank you to Professor for spending his valuable time with us. And like I've been threatening him from last time, okay, this is not the last time. He will see a lot more of us. We're just happy that he is retiring from NIMHANS. He's obviously not retiring from work, so we are going to cling on to him. And so thank you sir for that. In fact, I think we are blessed to have Dr. Shekhar Seshadri with us. Yes, very, very blessed. Yes. So thank you Professor Seshadri. All. Thank you all. Thank you, everyone. Thank you, sir. All right. Bye. Bye.